तो साथियों, आज दीदी अपनी सहेली की शादी में जा रही होती हैं कि तभी मम्मी दीदी के कपड़ों को फाड़ देती हैं और बोलती हैं, तुम क्या जानो फैशन किसे कहते हैं, मैं तुम्हें दिखाती हूँ फैशन क्या होती है। फिर मम्मी दीदी के कपड़ों को फाड़ फाड़ कर ऐसी ड्रेस बनाने लग जाती हैं जो बाजार में मिलना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन है। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं, मम्मी पहले फैशन डिजाइनर बनना चाहती थी, मगर शादी होने के कारण अपना सपना पूरा नहीं कर पाई। मगर आज भी मम्मी टेलर का काम करती हैं और अच्छे अच्छे डिजाइनिंग के कपड़े बनाती हैं। तो दोस्तों, अब ड्रेस बनने ही वाली है, लेकिन उसे देखने से पहले अगर आप अपनी माँ को दुनिया की सबसे बड़ी ताकत मानते हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। दोस्तों, ये देखो मम्मी ने कितना सुंदर ड्रेस बना दिया। और हाँ, आपका मोबाइल कितना चार्ज है।